नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल शिवम एग्रीकल्चर एजेंसी पर। ये 670 राइस मिल जो मोटर से चलने के लिए आती है, इसको हम लोग ट्रैक्टर से चलने के लिए कन्वर्ट करते हैं। तो जिस किसी भाई को ट्रैक्टर से चलाने के लिए सिंगल हाइड्रोलिक मॉडल, सिंगल ट्रॉली मॉडल और डबल हाइड्रोलिक मॉडल या डबल ट्रॉली मॉडल राइस मिल चाहिए, वो हमारे स्क्रीन पर दिए जा रहे नंबर पर संपर्क करें और अधिक जानकारी के लिए हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। इस मशीन से संबंधित कोई भी सामान आपको चाहिए, जाली वगैरह, ब्लेड वगैरह कुछ भी चाहिए, तो आप हमसे डायरेक्ट मैसेज पे बात कर सकते हैं या हमें कॉल करें। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।